ऐसे में जल बिन मछली, तुम बिन ऐसे में जल बिन मछली, जान मेरी शान हो यार तुम नकली। पीठ पीछे कौन क्या बोलता है फर्क नहीं पड़ता, पीठ पीछे कौन क्या बोलता है फर्क नहीं पड़ता, सामने किसी का मुंह नहीं खुलता, इतना काफी। में घुल गई धड़कन को आशिकी मिल गई, तबीयत मचल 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 गई, ला ला रे ला ला रे। याद आता तेरी वो नजर मिलाना, फिर देखती हूँ मुस्कुरा के नजर चुराना, तू चलती थी जब ऐसे पल के झपा के, मेरे लफ्ज़ों ने चाहा तुझे कुछ तो बताना, पलकों ने मेरे दिल तेरे लिए मैं जहाँ से टकराऊंगा, सब कुछ खो के तुझको ही पाऊंगा, दिल बन के मैं दिल धड़काऊंगा। लिख दी तेरे नाम जिंदड़ी सारी, इधर लो चीचा दो प्याली चाय चाय, खानदानी दौलत दुबई में उड़ाए उड़ाए उड़ाए, इधर लो चीचा दो प्याली चाय, खानदानी दौलत दुबई में उड़ाए। मैनू मिठा बहुत पसंद है, कद केक ले आया कर, कदे हाथ तो फड़िया कर, कदे पैर दबाया। झकास चीज दिखाओ क्या? हाँ ये इधर हेडशॉट। रियाज अली हर दोष मेरे उत्ते मरे गया न कर, चन्ना दा करे न कर, डेली डेली लड़े गया न कर, चल सत श्री अकाल जी सारिਆਂ ਨੂੰ। ਇਹ ਮੇਰੀ ਛੋਟੀ ਭੈਣ ਹੈ, ਸਾਡੇ ਦੋਨਾਂ 'ਚ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਿਆਰ ਹੈ। बोल कुछ। भाई एक बात पूछना है। हाँ पूछ। जब होंठ होंठ से मिलता है तो क्या होता है? किस होता है? मुंह बंद होता है। हमेशा गलत मत सोचा कर।